हेलो फ्रेंड्स, आज हम क्लास 7th का चैप्टर 11 पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है ट्रांसपोर्टेशन इन एनिमल्स एंड प्लांट्स। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको याद दिला दूं कि आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलें और बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे आने वाले हर वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। Circulatory system. Heart and blood vessels function to transport substance and together form the circulatory system. हमारे बॉडी में हार्ट और ब्लड वेसल मिलकर सर्कुलेटरी सिस्टम बनाते हैं और हमारे बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स को सब्सटेंस ट्रांसपोर्ट करते हैं जिससे हमारे बॉडी को वर्क करने के लिए एनर्जी मिल सके। ब्लड इज अ फ्लूइड विच फ्लोज इन ब्लड वेसल्स। ब्लड एक टाइप का लिक्विड है जो हमारे बॉडी के ब्लड वेसल्स में कंटिन्यू फ्लो होता है। It transports substance like digested food from the small intestine to the other part of the body. Blood small intestine से digested food को हमारे body के different parts तक supply करता है। It carry oxygen from the lungs to the cell of the body. Blood जो है हमारे body में lungs से oxygen लेके हमारे body के different cells तक transport करता है। It also transport waste for removal from the body. वह हमारे बॉडी में से वेस्ट भी ट्रांसपोर्ट करता है ताकि वह हमारे बॉडी से रिमूव हो सके। Types of blood. Blood is a composed of a fluid called plasma in which different types of cells are suspended. Blood एक टाइप का कंपोज्ड फ्लूइड है जिसे कि हम प्लाज्मा कहते हैं। उसमें डिफरेंट टाइप्स के सेल्स पाए जाते हैं। There are 3 types of cells. ब्लड में 3 टाइप्स के सेल्स पाए जाते हैं। रेड ब्लड सेल्स RBC. It contain a red pigment called hemoglobin. Hemoglobin blends with oxygen and transport it to all the cells. The presence of hemoglobin makes the blood appear red. रेड ब्लड सेल में रेड कलर का पिगमेंट पाया जाता है जिसे हीमोग्लोबिन कहते हैं। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ बेंड्स होकर या फिर कंबाइन होकर उसको हमारे बॉडी के सारे सेल्स तक ट्रांसपोर्ट करता है और हीमोग्लोबिन की वजह से हमारे ब्लड का जो कलर है वह हमें रेड दिखता है। व्हाइट ब्लड सेल WBC. It fight against the germs that may enter our body. हमारे बॉडी में कभी-कभी जर्म्स इंटर कर जाते हैं जिसकी वजह से हम बीमार पड़ जाते हैं। व्हाइट ब्लड सेल्स उन जर्म्स के साथ फाइट करता है। प्लेटलेट्स. It clot the bleeding blood. कभी हम गिर जाते हैं, हमें इंजरी हो जाती है तो ब्लड ब्लीडिंग करने लगता है, लेकिन थोड़ी देर में वह ऑटोमेटिक सूख जाता है और ब्लीडिंग बंद हो जाती है। तो यह ब्लीडिंग को कोट करने का काम प्लेटलेट्स करता है। ब्लड वेसल्स. There are 2 types of blood vessels in our body. हमारे बॉडी में 2 टाइप्स के ब्लड वेसल्स पाए जाते हैं, arteries and veins. Arteries. It carry oxygen rich blood from the heart to the all part of the body. Arteries हमारे बॉडी में हार्ट से ऑक्सीजन रिच ब्लड लेके हमारे बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स तक सप्लाई करती है। It's have thick elastic wall. इसके वॉल थिक होते हैं। On reaching the tissue, arteries divided into extremely thin tubes called capillaries. जब यहाँ आर्टरीज हमारे बॉडी के टिश्यूज तक पहुंचती हैं तो वहां बहुत छोटे-छोटे थिन ट्यूब में, बहुत पतले-पतले ट्यूब्स में डिवाइड हो जाता है जिसे कि हम कैपिलरीज कहते हैं। वेन्स. द वेसल्स व्हिच कैरी कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड फ्रॉम ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी बैक टू द हार्ट. वेन्स का जो फंक्शन है वह हमारे बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड लेके उसको हार्ट तक सप्लाई करता है। The heart is an organ which beat continuously to act as a pump for the transport of blood. हार्ट जो है वहाँ एक पंप की तरह एक्ट करता है जो कंटिन्यूसली बीट करता है जिसकी वजह से हमारे बॉडी में कंटिन्यूस ब्लड ट्रांसपोर्ट होता है। The heart has 4 chambers. The 2 upper chambers are called the arteries and the 2 lower chambers are called the ventricles. हार्ट में 4 चैम्बर होते हैं, ऊपर के 2 चैम्बर्स को आर्टरिया कहते हैं और लोअर 2 चैम्बर्स को वेंट्रिकल्स कहते हैं। The partition between the chambers help to avoid mixing up of blood reaching oxygen with the blood reaching carbon dioxide. हार्ट में 4 चैम्बर्स होने की वजह से कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड ऑक्सीजन रिच ब्लड के साथ मिक्स नहीं होता। Heartbeat. The rhythmic contraction followed by its relaxation, contraction followed by its relaxation constitute a heartbeat. हार्टबीट का रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन को हम लोग एक हार्टबीट कहते हैं। The doctor feels your heartbeats with the help of an instrument called a stethoscope. हमारे हार्टबीट को डॉक्टर स्टेथोस्कोप की हेल्प से सुन सकते हैं। Each heartbeat generate 1 pulse in the arteries and the pulse rate per minute indicate the rate of heartbeat. हर एक हार्टबीट आर्टरीज में 1 पल्स रेट जनरेट करता है
और 1 मिनट का पल्स रेट हमारे हार्ट बीट को इंडिकेट करता है। Excretion in animals. The undigested food is removed during egestion. बॉडी में से undigested food egestion के दौरान रिमूव हो जाता है। The process of removal of waste produced in the cells of the living organism is called excretion. Living organisms के cells में जो waste produce होता है उसको बॉडी के बाहर निकालने के प्रोसेस को excretion कहते हैं। The process involved in the excretion from the excretory system. जो भी पार्ट एक्सक्रीशन में इन्वॉल्व होते हैं उसे एक्सक्रीशन सिस्टम कहा जाता है। Excretory system in humans. A mechanism to filter the blood is done by the blood capillaries in the kidney. बॉडी में ब्लड को ब्लड कैपिलरीज के द्वारा फिल्टर किया जाता है जो कि किडनी में होता है। The waste dissolved in water are removed as urine. जो भी वेस्ट पानी में डिजोल्व हो जाता है उसे हम यूरिन के साथ बॉडी के बाहर रिमूव कर देते हैं। फ्रॉम द किडनी द यूरिन गोज इनटू द यूरिनरी ब्लैडर थ्रू द ट्यूब लाइक यूटेरस। किडनी में से यूरिन यूटेरस की हेल्प से यूरिनरी ब्लैडर में जाता है। यूरिन स्टोर इन द ब्लैडर and is passed out through the urinary opening at the end of the muscles tube called the urethra. ब्लैडर में जो भी यूरिन स्टोर होता है वह मस्कुलर ट्यूब की हेल्प से एक ओपनिंग यूरिनरी ओपनिंग से बाहर आता है। यूरिनरी ओपनिंग को हम लोग यूरेथ्रा कहते हैं। द किडनी, यूरेटस, ब्लैडर एंड द यूरेथ्रा फ्रॉम द एक्सक्रीटरी सिस्टम। एक्सक्रीटरी सिस्टम में किडनी, यूरेटस, ब्लैडर एंड यूरेथ्रा इन्वॉल्व होते हैं। ह्यूमन बीइंग normally pass out 1 to 1.8 liter of urine in 24 hours. ह्यूमन बीइंग 24 आवर्स में 1 से 1.8 लीटर तक यूरिन बॉडी के बाहर पास आउट करता है। The sweat contain water and salt. In summer, white patches are formed on our clothes. These marks are left by salt present in the sweat. हमारे बॉडी में से जो स्वेट निकलता है उसमें वाटर और सॉल्ट डिसॉल्व होता है। स्वेट मतलब पसीना, हमारे बॉडी में से जो भी पसीना निकलता है उसमें वाटर और सॉल्ट होता है। समर के दिनों में, गर्मी के दिनों में हम जब कपड़े पहनते हैं तो पसीना आने के बाद हमारे कपड़ों पे व्हाइट पैचेस नजर आने लगते हैं। वह व्हाइट पैचेस सॉल्ट के प्रेजेंट की वजह से होता है। The water kept in the earthen pot is cooler. This is because the water evaporates from the pores of the pot, which causes cooling. गर्मी के दिनों में हम लोग मट्टी के मटके में पानी रखते हैं, वह पानी बहुत ठंडा होता है। मटके में छोटे छोटे पोर्स होते हैं, उस पोर्स से जो होता है वाटर इवोपरेट करता है जिसकी वजह से मटके का पानी ठंडा रहता है। Aquatic animal like fish excrete cell waste as ammonia which directly dissolve in water. Aquatic animal का जो वेस्ट होता है वो अमोनिया होता है, वह पानी में डिसॉल्व हो जाता है। Land animals like bird, lizard, snake excrete a semi-solid white color compound, uric acid. लैंड एनिमल जो होते हैं वो उनका वेस्ट सेमी सॉलिड होता है, उनका कलर व्हाइट होता है जो कि यूरिक एसिड होता है। डायलिसिस, ब्लड इज फिल्टर्ड periodically through an artificial kidney. This process is called dialysis. कभी कभी किसी किसी की बॉडी में किडनी खराब हो जाती है तो उनका ब्लड जो है वह periodically फिल्टर करना पड़ता है। वह ब्लड आर्टिफिशियल किडनी की हेल्प से फिल्टर किया जाता है। इस प्रोसेस को हम लोग डायलिसिस कहते हैं। Transport of substance in plant. Transport of water and minerals. Plant absorb water and minerals by the roots. Plants जमीन में से water and mineral उनके root की help से absorb करते हैं। Root have root hairs which increase the surface area of the root for the absorption. Root में छोटे छोटे hairs होते हैं जिसे हम root hair कहते हैं। वह उनका absorption का एरिया बढ़ाते हैं जिसकी वजह से वह ज्यादा एरिया में से मिनरल्स और वाटर एब्जॉर्ब कर पाते हैं। प्लांट हैव पाइप लाइक वेसल्स टू ट्रांसपोर्ट वाटर एंड न्यूट्रिएंट फ्रॉम द सॉइल। प्लांट में पाइप लाइक वेसल्स होते हैं जो कि वाटर और मिनरल सॉइल में से लेके प्लांट के दूसरे बॉडी तक ट्रांसपोर्ट करते हैं। द वेसल्स आर मेड अप ऑफ स्पेशल सेल्स फॉर्मिंग द वेस्कुलर टिश्यू। प्लांट में जो वेसल्स होते हैं वो एक स्पेशल टाइप के सेल्स से बने होते हैं जिसे हम लोग वेस्कुलर टिश्यू कहते हैं। टिश्यू इज अ ग्रुप ऑफ सेल्स दैट परफॉर्मिंग स्पेशलाइज्ड फंक्शन इन एन ऑर्गेनिज्म। टिश्यू सेल्स का ग्रुप होता है और हर एक ग्रुप ऑर्गेनिज्म की बॉडी में एक स्पेशल टाइप का फंक्शन करता है।
of vascular tissue. There are two types of vascular tissue. Vascular tissue दो टाइप के होते हैं, xylem and phloem. Xylem, the vascular tissue for the transport of water and nutrient in the plant is called the xylem. Xylem जो है वहाँ रूट से वाटर एंड न्यूट्रिएंट लेके प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स तक सप्लाई करता है, उसे हम लोग xylem कहते हैं. Phloem, the food has to be transported to all the parts of the plant. This is done by the vascular tissue called phloem. Plant में leaves water and mineral और sunlight के हेल्प से फोटोसिंथेसिस करती है और फूड प्रोड्यूस करती है, और वह फूड प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स तक पहुंचाने का काम phloem करता है. Transpiration, the water evaporates through the stomata present on the surface of the leaf by the process of transpiration. प्लांट के लीव्स पे छोटे छोटे पोर्स होते हैं जिसे कि हम लोग स्टोमेटा कहते हैं. प्लांट जो है वह वाटर इवोपरेट करता है स्टोमेटा की हेल्प से. इस प्रोसेस को ट्रांसपिरेशन कहते हैं. The evaporation of water generates a suction pull which can pull water to great heights in the tall tree. Evaporation की वजह से जो रूट है वह जमीन में का वाटर प्लांट के टॉप तक पहुंचाता है. इट ऑल्सो कूल्स द प्लांट, और ट्रांसपिरेशन की वजह से प्लांट का जो टेम्परेचर है वह भी कम रहता है और प्लांट कूल रहता है, जिससे कि हमें ठंडी हवा मिलती है. कीवर्ड्स: अमोनिया, आर्टरी, ब्लड, ब्लड वेसल्स, capillaries, circulatory system, dialysis, excretion, excretory system, hemoglobin, heartbeat, kidney, phloem, plasma, platelets, pulse, red blood cell, root hair, stethoscope, sweat, tissue, urea, urethra, uterus, uric acid, urinary bladder, vein, white blood cell, xylem. Summary: in most animals, the blood that circulates in the body distributes food and oxygen to different cells of the body. It also carries waste produced from different parts of the body for excretion. Circulatory system consists of the heart and blood vessels. In human, blood flows through arteries and veins, and the heart acts as a pumping organ. Blood consists of plasma, RBC, WBC, and platelets. Blood is red due to the presence of red pigment hemoglobin. The human heart beats about 70-80 times per minute in an adult person. This is called heart rate. Arteries carry blood from the heart to all parts of the body. Veins carry blood from all parts of the body back to the heart. Removal of waste products from the body is called excretion. Excretory system of humans consists of two kidneys, two uterus, a urinary bladder, and urethra. Salts and urea are removed along with water as sweat. Fish excrete waste substance such as ammonia, which directly dissolve in water. Birds, insects, and lizards excrete uric acid in semi-solid form. Water and minerals nutrients are absorbed by roots from the soil. Nutrients are transported along with the water to the entire plant. The vascular tissue called xylem. The vascular tissue for the transport of food to the various parts of the plant is phloem. A lot of water is lost by plant in the form of vapor through stomata during transpiration. Transpiration generates a force which pulls up water absorbed by the roots from the soil to reach the stem and leaves. यहाँ पर वीडियो खत्म हुआ. मैं आपको फिर से याद दिला दूं कि आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलें. थैंक यू फ्रॉम विनर क्लास.